Assalamu alaikum kids. How are you all? Hope you all are good at your homes. This is your page number 21 and let's start today's topic. बच्चों के हम क्या पढ़ रहे हैं? साउंड्स पढ़ रहे हैं. आज कौन सा साउंड हमने पढ़ना है? WH का साउंड आज हमें पढ़ना है. WH वह साउंड आज हमें पढ़ना है. Read, trace, write. WH I S T L E विसल. विसल हम बच्चों किसको बोलते हैं? विसल हम बोलते हैं सीटी बजाने को. ये है जिससे हम सीटी बजाते हैं. WH E A T wheat. WH I T E white. वाइट हम बच्चों किसको बोलते हैं? सफेद को. WH I S K E R whisker. WH I S P E R whisper. अब सभी बच्चे मेरे साथ पढ़ेंगे. WH I S T L E whistle. WH E A T wheat. WH I T E white. WH I S K E R whisker. WH I S P E R whisper. Whistle, wheat, white, whisker, whisper. Whistle, wheat, white, whisker, whisper. बच्चों अब हमें क्या करना है? राइट लिखना है. बच्चों हम कौन सी राइटिंग सीख रहे हैं? कर्सिव राइटिंग. WH I S T L E whistle. W बीच वाली दो लाइनों में लिखना है. उसी के साथ H लिखना है. H के साथ E लिखना है. E के साथ A लिखना है. A के साथ T लिखना है. WH E A T wheat. WH I T E white. WH I S K E R whisker. नेक्स्ट है WH I S P E R विस्पर. बच्चों अब मैंने WH पे और वर्ड्स बनाए हैं.
WHEN when, WHICH which, नेक्स्ट है WHEN when, which, when, WHY, why, WHIP, whip, WHEEL, व्हील। बच्चों जैसे मैंने लिखा है कर्सिव राइटिंग, तो आप भी प्रैक्टिस अच्छे से करना। अपना ख्याल रखना। आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।